नमस्कार दोस्तों, आप सभी को इंतज़ार है हरियाणा कोर्स क्लर्क के एग्ज़ाम का जो रिज़ल्ट होगा उसका। मेरी पिछली वीडियो में बहुत सारे कमेंट्स आए जिन्होंने पूछा कि सर रिज़ल्ट कब आएगा, कट ऑफ क्या होगी, टाइपिंग टेस्ट कैसे होगा। इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। इसमें मैं आपको बताऊँगा कि रिज़ल्ट के बाद जो कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट है वो कैसे होगा, उसमें क्या होगा। उसका नाम है कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट, कम टाइपिंग टेस्ट। इस टेस्ट में आपकी दो चीज़ें टेस्ट की जाती हैं। ये इसका ऑफिशियल अनाउंसमेंट है, पैटर्न है इसका टाइपिंग टेस्ट का। कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट कंसिस्ट ऑफ वर्ड प्रोसेसिंग एंड स्प्रेडशीट एग्ज़ाम विच विल बी क्वालिफाइंग नेचर। खास बात यह है कि क्वालिफाइंग नेचर का, इसके मार्क्स नहीं होते हैं। इसके मार्क्स जो फाइनल मेरिट बनती है उसमें ऐड नहीं होते। तो ये सिर्फ क्वालिफाई करना होता है। इसमें क्या होता है, सबसे पहले एक 600-700 वर्ड्स का एक प्रिंटेड पेपर आपको दिया जाएगा। उसमें से आपको 10 मिनट के लिए टाइप करना है और 10 मिनट में टाइप किए गए जो वर्ड्स होंगे उसमें से फिर आपकी स्पीड निकाली जाएगी। स्पीड का फार्मूला ये होगा, नंबर ऑफ़ वर्ड्स टाइप्ड माइनस मिस्टेक्स। जितने वर्ड आप टाइप करेंगे उसमें से जो मिस्टेक्स होंगी, यानी कि रॉन्ग वर्ड्स टाइप करेंगे, वो माइनस कर दी जाएंगे और डिवाइड बाई 10 करके आपकी वर्ड पर मिनट आ जाएगी। ओके, फिर इसके बाद आपका दूसरा इसमें टेस्ट होगा स्प्रेडशीट एग्ज़ाम, जिसमें आपको MS एक्सेल शीट पर 5 क्वेश्चन सोल्व करने होंगे। 5 क्वेश्चन दिए जाएंगे, वो MS एक्सेल शीट पर आपको वो सोल्व करने होंगे। ये आप MS एक्सेल 2007 या 2010 ऑफिस में कर सकते हैं। तो पहला हुआ टाइपिंग टेस्ट। टाइपिंग टेस्ट आपको बता दिया है कि 600 से 700 वर्ड्स का एक प्रिंटेड पेज मिलेगा। उसको देखकर आपको कंप्यूटर में कीबोर्ड से टाइप करना है 10 मिनट के लिए। और 10 मिनट में जो आप वर्ड टाइप करोगे उसमें से आपकी मिस्टेक को माइनस करके डिवाइड बाई 10 करके आपकी स्पीड निकाली जाएगी। तो ये कीबोर्ड पे आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई अगर आप कर लेते हो तो आपका फिर होगा एक्सेल शीट टेस्ट। एक्सेल शीट पे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल जो होता है वहाँ पे एक्सेल शीट पे आपको 5 क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे। ये होती है जैसे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल शीट जिसमें फार्मूला वगैरह अरेंज होता है, ये माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की शीट है। इस पर आपको 5 क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे और ये क्लियर करने के बाद आप इस जॉब को प्राप्त कर सकते हो, इस जॉब को कर सकते हो। अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी है और आगे भी आप इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। थैंक्स फॉर वॉचिंग। थैंक यू।